हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। फेरी टू श्रीलंका फाइल्स आफ्टर 40 इयर्स। तो श्रीलंका कहाँ पर है हमें पहले ये देखना होगा, तो चलिए देखते हैं। ये रहा आपका इंडिया, जस्ट अ सेकेंड। ये रहा आपका प्यारा भारत, ये इंडिया, और इंडिया के यहाँ पर आप देखिए ये है आपका श्रीलंका। तो यहाँ पे आपका राम सेतु है और यहीं से फेरी स्टार्ट हुई है। तो देखिए क्या यहाँ पर कहा जा रहा है। Enhanced connectivity was bringing people of India and Sri Lanka closer, Prime Minister Narendra Modi said on Saturday at a launch of an international high-speed passenger ferry service between Nagapattinam on the eastern coast of Tamil Nadu and Kankesanthurai in the northern province of Sri Lanka. Union Minister Sarbanan Sonowal and Tamil Nadu Minister E.V. Vellu flagged off the craft from the Nagapattinam port, marking the resumption of the services after a gap of nearly 4 decades. 40 साल बाद, 4 decades के बाद ये सर्विस वापस से स्टार्ट हो रही है। कनेक्टिविटी इज नॉट ओनली अबाउट ब्रिंगिंग टू सिटीज क्लोजर, इट ऑल्सो ब्रिंग्स आर कंट्रीज क्लोजर, आर पीपल क्लोजर एंड आर हार्ट्स क्लोजर। तो ये सिर्फ सिटीज के लिए नहीं है, लोगों के लिए है, लोगों के दिल के लिए है, ये इसलिए क्लोज हो रही है और हमारे कंट्री के लिए है। Mr. Modi said, emphasizing the role of trade, tourism, and people to people ties in promoting new opportunities for growth for the young people of the both countries. In his remark, he highlighted the rich history of maritime trade linked to Nagapattinam and nearby towns. The high speed craft HSC, ye hai aapka HSC, high speed craft Cheriapani, embarked on its journey around 8:15 a.m. with 50 passengers and 12 crew members headed by Captain Biju George. In video message, Mr. Modi and Sri Lankan President Ranil hailed this diplomatic effort and highlighted the importance of the launching the ferry service between the two nations. The service was agreed upon during the latest India visit लास्ट जुलाई। तो लेटर्स मतलब यहाँ पे श्रीलंका की बात हो रही है। श्रीलंका जब लास्ट जुलाई आए थे, जुलाई में यहाँ पर इंडिया में उनके प्रेसिडेंट आए थे, तब ये उस समय इसके बारे में बात हो गई थी कि भाई इसको हम लोग स्टार्ट करेंगे फिर से। तो 40 साल बाद ये ट्रीटी फिर से स्टार्ट हो गई है। कॉलिंग इट अ न्यू चैप्टर इन डिप्लोमेटिक एंड इकोनॉमिक टाइज बिटवीन इंडिया एंड श्रीलंका, मिस्टर मोदी सेड द फेरी सर्विस विल हेल्प स्ट्रेंथन कल्चरल commercial civilizational ties between two nations. Connectivity was the central theme of the joint vision of India-Sri Lanka economic partnership, Mr. Modi said, adding that the India would take step to resume the operation of the ferry service between Rameshwaram and Thalaimannar as well. Aur wahan ke president ne bola hai, this was an important step in improving connectivity between the two nations. People of both countries have travelled across the Pak Strait of many years before they were suspended due to civil war, he said. The operation of the ferry service will strengthen the cultural ties between Tamil Nadu and the northern province of Sri Lanka, and said Mr. Sonowal. External Affairs Minister S. Jaishankar, who addressed the event virtually, said the launch affirmed the neighborhood first policy of India, which would help improve disaster management, maritime security, and ease of business. So, aap dekhiye yahan pe एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है। सबसे पहले आप देखिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है श्रीलंका। सेकंड आप देखिए यहाँ पे फेरी सर्विस, ठीक है, कितने दिनों बाद यहाँ पे ये स्टार्ट हो रहा है, 40 इयर्स के बाद, ठीक है। कहाँ से हो रहा है, नागापट्टिनम। नागापट्टिनम से कहाँ पे, नॉर्दर्न प्रोविंस में, ठीक है। और उस नॉर्दर्न प्रोविंस का जगह का नाम क्या है आपका, देखिए नागापट्टिनम से नॉर्दर्न प्रोविंस में हो रहा है आपका ये, और ये तमिलनाडु में है कनकेसन थुरई, ये नॉर्दर्न प्रोविंस में है। तो यहाँ से नॉर्दर्न प्रोविंस में क्या है, ये आपका तमिलनाडु में है कनकेसन थुरई, तो यहाँ पर ये जा रहे हैं। तो ये हमारा क्या इम्प्रूव करेगा, कल्चरल इकोनॉमिक पीपल टू पीपल, ठीक है, और ये क्या इम्प्रूव करेगा, इनके टाइज इम्प्रूव करेगा।
ये क्या दिखाता है? नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी किसका? इंडिया का। यहाँ पे जयशंकर जी ने बोला है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी ऑफ इंडिया। और ये क्या, डिजास्टर मैनेजमेंट से लेके ईज ऑफ बिजनेस से लेके मैरीटाइम सिक्योरिटी, इन सारे चीज़ों में हेल्प करेगा। ठीक है, अब लोग यहाँ पे बस उसको बोल रहे हैं सिविलाइजेशनल टाइज भी। हाँ, यहाँ पे अब आप ऐड कर लीजिए कमर्शियल प्लस सिविलाइजेशनल, ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो बस ये था इस आर्टिकल में हमारे लिए जानना। एक लोकेशन पार्क स्ट्रीट, ये लोकेशन कहाँ पर है चलिए मैं आपको दिखाई देता हूँ। ये इंडिया श्रीलंका हम लोग देख रहे हैं, देखिए ये रहा आपका पार्क स्ट्रीट, ये स्ट्रीट है, हम लोग इसको पार्क स्ट्रीट कहते हैं। ये रहा आपका पार्क स्ट्रीट, ये पार्क वे। और आप देखिए अगर इसमें हम लोग देखेंगे तो तमिलनाडु में आपका, तमिलनाडु से हम लोग इसके नॉर्दर्न प्रोविंस में एंटर ले रहे हैं। ये आपका पूरा का पूरा तमिलनाडु हो जा रहा है। यहाँ से यहाँ पर नॉर्दर्न प्रोविंस में हम लोग फेरी चला रहे हैं। तो हमने ये सारी चीज़ें देख ली, पार्क स्ट्रीट देख लिया हमने, ठीक है, पार्क स्ट्रीट देख लिया, फेरी सर्विस देख लिया, 40 ईयर्स में स्टार्ट हो रहा है, क्या है, क्यों है, कहाँ पे है, क्या पॉलिसी है, ये सारी चीज़ें हमने देख ली। तो इस आर्टिकल में हमारे लिए बस इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट थी। सो थैंक यू गाइस, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स।